Welcome back to Darshan channel. So again we are going to discuss the exercise in this video. So let's check the rules of inference first. So last video mein maine discuss kiya tha elementary valid argument forms. So kitne argument forms aapke hai valid. So total 9 rules are given. First one is modus ponens, second is modus tollens, hypothetical syllogism, disjunctive syllogism, constructive dilemma, and then we have absorption, simplification, conjunction and addition. So if you see modus ponens mein aapka hamesha p horseshoe q, p therefore q rehta hai. Modus tollens mein p horseshoe q, negation of q, therefore negation of p. Hypothetical mein p horseshoe q, and then again this q is diagonally common, q q hai, and then p horseshoe r aapka aata. Disjunctive में which है p which q, negation of p, therefore q. Constructive dilemma p horseshoe q dot r horseshoe s, p which r, p and r, therefore q and s. Absorption में p horseshoe q, p horseshoe p dot q. And the last simplification, again it's easy, p dot q, therefore p. Conjunction में p q है तो p dot q. And addition में p p which q. So these are the 9 formulas, 9 rules of inference which you have to memorize. So again it's easy, jab aap questions practice karoge to easily yaad ho jayega. So let's start with the first exercise. So first exercise mein basically what you have to do is you have to identify kaun sa aapka argument form hai, yani isme kaun sa aapka rules apply ho raha hai. So simply have to identify. So first question mein given bhi hai, a dot b horseshoe c, a dot b horseshoe a dot b dot c. So again the solution is also given, that isme absorption aapka use hua hai, and a dot b ko aapne p se replace kiya, c ko aapne q se replace kiya, and then again a dot b ko aapne p horseshoe p dot q ke form mein. So again this will be in the form P horseshoe Q, therefore P horseshoe P dot Q. So आपका absorption देख रहा है. Similarly next अगर आप देखते हो, next में है D which E dot F which G. So again in this particular case, let's suppose अगर आप D which E को P assume करते हो, F which G को आप Q assume करते हो, and वहाँ से आपका simply P आ रहा है. So what does that mean? That means कि आपका P dot Q से P आ रहा है. So यहाँ पे आपका simplification use होगा. Similarly question number 4 में भी same है, P dot Q के form में और आपको P मिल रहा है. So again simplification आपका use हो रहा है. Question number 4 में आपका simplification use हो रहा है. Question number 3 अगर आप देखते हो, तो again if we assume H horseshoe H as I as P, then we have P which Q. So यहाँ पे आपका P से P which Q आया है, that means आपने यहाँ पे addition use किया. So again in this case we have used simplification, same goes for this one, यहाँ पे आपका addition use हुआ. So again these are important. Next में आपका given है, next is if we assume N as P and this as Q and R and then S, and then आपका आ रहा है P which R के form में, and then R which S. Now again it's easy to identify, constructive dilemma आपका use हो रहा है. So again you should know the formula as well. So again formula is P horseshoe Q dot R horseshoe S, and then P and R which R, therefore Q which S. तो यहाँ पे आपका constructive dilemma use हो. Similarly next में P horseshoe Q, यहाँ पे एक negation already है, so negation of P, therefore negation of Q, sorry negation of Q, therefore negation of P आपका आ रहा है. So that means यहाँ पे आपका modus tollens use हुआ है. So again this is also clear. Moving to the next one, so if you remember which we have in construct in one case P which Q,
नेगेशन ऑफ पी देयरफॉर क्यों, सो ये आपका डिसजंक्टिव सिलॉजिज्म, व्हिच आपका डिसजंक्टिव सिलॉजिज्म में आता है, सो यहाँ पे आपका डिसजंक्टिव सिलॉजिज्म है। सो अगेन इसमें इसको अगर आप पी अज्यूम करते हो, इसको क्यू, सो अगेन पी देयरफॉर क्यू। अब यहाँ पे ये कन्फ्यूज मत होना कि नेगेशन भी साथ में, सो विथ नेगेशन आप पूरे को पी अज्यूम कर रहे हो, यहाँ पे भी अगेन पी इज गिवन, सो आपका क्यू आ जाता है। नाउ अगेन इन द नेक्स्ट वन नाइन्थ में आपका ये अगर आप पी अज्यूम करते हो हॉर्स शू क्यू, एंड देन अगेन वी हैव क्यू हॉर्स शू आर, देयरफॉर वी हैव पी हॉर्स शू आर। सो ये फॉर्मूला आपका कब आता है, पी हॉर्स शू क्यू, क्यू हॉर्स शू आर, देयरफॉर पी हॉर्स शू आर। सो ये फॉर्मूला आपका आता है इन केस ऑफ हाइपोथेटिकल सिलॉजिज्म। सो अगेन क्वेश्चन नंबर, आई होप इट्स क्लियर। सो क्वेश्चन नंबर 9 एंड क्वेश्चन नंबर 10 दोनों कॉमन है, तो दोनों में आपका हाइपोथेटिकल सिलॉजिज्म यूज हो रहा है। मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11 में इफ यू सी अगेन आपका फॉर्म है पी हॉर्स शू क्यू, पी देयरफॉर क्यू। सो इस पूरे को आपने पी अज्यूम किया, इसको क्यू अज्यूम किया, फिर आपका पी क्यू आ गया। सो अगेन इट्स ईजी टू आइडेंटिफाई इन दैट केस। सो बेसिकली आपका यहाँ पे भी मॉडस पोनेंस यूज होगा। सो इन दिस पर्टिकुलर केस अगेन वेच है और नेगेशन भी है पी के साथ, दैट मीन्स इट इज डिसजंक्टिव सिलॉजिज्म। मूविंग टू द नेक्स्ट वन, वी हैव पी इफ पी एंड दिस इज क्यू एंड द नेगेशन ऑफ पी देयरफॉर क्यू, सो दैट इज मॉडस टॉलरेंस। मूविंग टू द नेक्स्ट वन, वी हैव मॉडस पोनेंस, एंड देन नेक्स्ट में आपका है कंजंक्शन। सो अगेन कंजंक्शन कैसे, सो आप इस पूरे को आप पी लेते हो, इस पूरे को क्यू लेते हो, तो दोनों को आपने कंजंक्शन के थ्रू ज्वाइन कर दिया। सो अगेन कंजंक्शन। मूविंग टू द नेक्स्ट वन इज अगेन सेम कंजंक्शन आपका दिख रहा है। नेक्स्ट अगर आप देखते हो एस हॉर्स शू टी हॉर्स शू यू हॉर्स शू वी, एंड अगर आप इस पूरे को पी लेते हो, इस पूरे को क्यू लेते हो, सो वी हैव पी हॉर्स शू पी डॉट क्यू। सो ये आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन था सिमिलर है एब्जॉर्प्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपका एडिशन हुआ है, दिस पार्ट इज एडेड, सो ये आपका एडिशन हो जाएगा। मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपका गिवन, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपका गिवन है एच डॉट नेगेशन ऑफ आई हॉर्स शू सी डॉट आई डॉट नेगेशन एच हॉर्स शू डी, और यहाँ पे इफ यू कंसिडर दिस वन एज पी एंड देन क्यू आर एंड एस, सो आपको मिल रहा है पी वेच आर, therefore r which is, so you can identify this one as constructive dilemma. So again in this particular case sub horseshoe ke case mein hai, so yahan pe ye aapka horseshoe hai and this two are same, to antecedent aur yahan pe aapka antecedent aur yahan pe aapka consequent dono same hai, that means yahan pe aapka hypothetical syllogism lage. So the first exercise, I hope it's clear with everyone. It's very easy. You simply have to identify which rule of inference will be applied. कौन सा आपको rule use करना है. Let's solve the second exercise. Second exercise में आपका given है A dot B, say आपका A which C, horseshoe D, A dot D. So basically the question is, each of the following exercise presents a flawless formal proof of validity for the indicated argument for which state the justification of which. So yahan pe basically jo aapka 3-4-5 steps given hai uska justification likhna hai. So justification kaise likhte hain, let's start with that. First mein agar aap dekhte ho question number 3rd ka A given hai. So first aapka hai A se A dot B से A आया, so you have to write first comma simplification. So आपने यहाँ पे simplification use किया है, so first A dot B से A आ गया first का simplification करने के बाद, और third में आपने addition कर दिया which C आपका आ गया, and then उसके बाद if you see A which C और second का अगर आप देखते हो second comma 4 में अगर आप modus ponens लगाते हो तो D आ जाएगा, एंड देन नेक्स्ट आपका है ए डॉट डी, दैट मीन्स थर्ड कॉमा 5th में आपने कंजंक्शन कर दिया,
So as simple as that. So what we are doing is we are just giving the justification. Justification is already given और हम उसको बस number कर रहे हैं. अच्छा ये आपका formulas use किया. Similarly next अगर आप देखते हो तो इसमें भी if you see this part, इसको हम P consider करते हैं, इसको Q consider करते हैं और यहाँ पे P आ रहा है. So that means आपका first में simplification आपका होगा. First comma simplification. So again you have to write the number and then the abbreviation, abbreviated form. जो भी आपका ऐसा एम पी है, ए डी डी है, तो वो आपको लिखना है. नाउ नेक्स्ट में आपका आ रहा है जो आपका सेकेंड है एंड देन इफ यू सी फोर का कंस्ट्रक्टिव डायलेमा. सो ई ये आपका गिवन है और यहाँ पे आपको मिल रहा है पी क्यू आर एंड एस और यहाँ पे आपके पास है पी और आर. सो अब इन पी आर है दैट मीन्स जी एच आ जाएगा, जी एच एच आ गया तो कंस्ट्रक्टिव डायलेमा से आ गया. एंड लास्ट अगर आप देखते हो तो फिफ्थ कॉमा थर्ड में वेज है तो डिसजंक्टिव सिलोजिज्म आपका लगा हुआ, तो ये आपका आंसर आ गया. चलिए नाउ लेट्स मूव टू द थर्ड क्वेश्चन. थर्ड क्वेश्चन में आई हॉशू के, यहाँ पे आई है, यहाँ पे के है और जय दोनों में कॉमन है. दैट मीन्स फर्स्ट और सेकंड में आपने हाइपोथेटिकल सिलोजिज्म यूज़ किया. नेक्स्ट इफ यू सी आई हॉशू के यहाँ पे मिला है फिफ्थ और एल हॉशू एम यहाँ पे थर्ड, तो दोनों के बीच में कंजंक्शन. एंड द लास्ट वन इज अगेन सिक्स और यहाँ पे आई है, यहाँ पे एल है, यहाँ पे आई, यहाँ पे एल है, तो 6.4 में हमने कंस्ट्रक्टिव डायलेमा सी डी लगा दिया. मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन वी हैव फर्स्ट का आपने क्या कर दिया, एब्जॉर्प्शन लगा दिया, तो आपका एन डॉट सॉरी एन हॉशो एन डॉट ओ आ गया. उसके बाद इफ यू सी यहाँ पे दोनों में एन ओ एन ओ कॉमन है और एन पी आया है, दैट मीन्स हाइपोथेटिकल सिलोजिज्म. पी हॉर्सू क्यू, क्यू हॉर्सू आर अगर आए तो यहाँ पे दिस टू आर कॉमन. यहाँ पे एन डॉट ओ एन डॉट ओ दोनों में कॉमन है और आपका एन पी आ गया. तो यहाँ पे आपने क्या यूज़ किया, 4.2 में हाइपोथेटिकल सिलोजिज्म. सो अगेन इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप 4 को पहले लिखोगे, सॉरी 4 को पहले लिखोगे एंड फॉलोड बाय दिस, क्योंकि आपका इस फॉर्म में नहीं है पी हॉर्सू क्यू, सॉरी मतलब इस उल्टा फॉर्म नहीं है, राइट. सो अगेन यू हैव टू बी केयरफुल राइटिंग दैट. नेक्स्ट आपने फिफ्थ में अगेन एब्जॉर्प्शन लगा दिया है, हमेशा डॉट में आ रहा है तो मीन्स एब्जॉर्प्शन लगा है. एंड देन द लास्ट वन इज नेगेशन ऑफ एन. सो यहाँ पे फिर सी थर्ड और सिक्स, थर्ड और सिक्स में इन्होंने क्या किया है, तो सिंपली राइट 6.3 एंड देन मॉडस टॉलेंस यूज़ किया, नेगेशन आ रहा है राइट, तो टॉलेंस आपका होगा नेगेशन ऑफ क्यू, देयरफॉर नेगेशन ऑफ पी. चलिए मूविंग टू द नेक्स्ट वन इज फिफ्थ, फिफ्थ में आपका आ रहा है टी हॉर्सू यू. अब देखिए टी हॉर्सू यू कहाँ पे, यहाँ पे टी हॉर्सू यू दिख रहा है और यहाँ पे आपका एस दिख रहा है और नेगेशन ऑफ एस है, बट यहाँ पे साथ में ले सकते हैं नेगेशन ऑफ एस एज अ होल पी कंसिडर, इसको क्यू और इसको भी पी कंसिडर कर रहे हैं और यहाँ पे आपका Q आ रहा है, दैट मीन्स P हॉर्सू Q, P देयरफॉर Q के फॉर्म में. तो यहाँ पे आप देखोगे तो 2.4 में मॉडस पोनेंस यूज हुआ है क्योंकि आपने P लिया है मॉडस पोनेंस. उसके बाद इफ यू विल सी Q हॉर्सू R, यहाँ पे Q हॉर्सू R फर्स्ट कॉमा T हॉर्सू, तो आपका फिफ्थ, तो इन दोनों में कंजंक्शन यूज हुआ. उसके बाद आपका Q और T देखते हैं, क्यू वेच इसमें आपको फाइंड करना है पहले, सॉरी क्यू वेच टी को फाइंड करना है, ठीक है ठीक है. सो अगेन यहाँ पे आप देखिए थर्ड और फोर्थ, थर्ड और फोर्थ अगर आप निकालते हो तो थर्ड कॉमा फोर्थ में अगर आप देखते हो डिसजंक्टिव सिलोजिज्म और फॉर्मूला क्या होता है, पी वेच क्यू नेगेशन ऑफ पी देयरफॉर क्यू, तो इसी फॉर्म में बैठ रहा है ये पी, ये हो गया क्यू नेगेशन पी देयरफॉर क्यू. अब फोर और सॉरी 6 और 7 में कंस्ट्रक्टिव डायलेमा, कंस्ट्रक्टिव डायलेमा यूज करना. सो यहाँ पे पी क्यू आर एस के फॉर्म में है और यहाँ पे आपका क्यू और टी आ रहा है, देयरफॉर आर और यू आ जाएगा, तो कंस्ट्रक्टिव डायलेमा. चलिए मूविंग टू द नेक्स्ट वन इज क्वेश्चन नंबर 6. क्वेश्चन नंबर 6 में अगेन फर्स्ट का अगर आप एब्जॉर्प्शन कर देते हो तो यही आ जाएगा, आई एम नॉट एक्सप्लेनिंग एब्जॉर्प्शन. आप नेक्स्ट में अगर आप देखते हो तो यहाँ पे और यहाँ पे दिस इज इन द फॉर्म ऑफ पी हॉर्सू क्यू, क्यू हॉर्सू आर, जहाँ पे ये आपका कॉमन है दोनों में, तो
तो यहाँ से आपका आ गया फिफ्थ कॉमा थर्ड में हाइपोथेटिकल सिलोजिज्म। फिफ्थ क्यों लिया, क्योंकि डब्ल्यू पहले आ रहा है, तो इसलिए आपने फिफ्थ कॉमा थर्ड में हाइपोथेटिकल ले लिया। अब देखिए नंबर सेकेंड कॉमा नंबर सिक्स में, यहाँ पे सेकेंड है और यहाँ पे आपका सिक्स है, तो इस पूरे को अगर आप पी लेते हो, उस पूरे को अगर आप क्यू लेते हो और यहाँ पे आपका पी गिवन है, दैट मीन्स आपको क्यू मिलेगा, राइट? सो दैट इज मॉडस पॉन्ड। सो अगेन यू हैव टू कंप्लीट आई दैट। एंड द लास्ट में फोर और सेवन में आपने यूज़ किया है डिसजंक्टिव सिलोजिज्म। सो डिसजंक्टिव सिलोजिज्म में सेवेंथ कॉमा फोर में डिसजंक्टिव सिलोजिज्म। चले मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवेंथ। अगेन दिस इज ईजी, थर्ड का आपने सिंप्लीफिकेशन कर दिया, उसके बाद फोर्थ में आपने फिर से एडिशन कर दिया, वेच भी आ रहा है तो एडिशन हो गया, उसके बाद आपका सी आ रहा है। चलिए यहाँ पे आप अगर आप फर्स्ट देखते हो, दैट इज इस पूरे को आप पी, इसको क्यू कंसिडर कर रहे हो और आपके पास पी ऑलरेडी है, दैट मीन्स फर्स्ट कॉमा फिफ्थ में आपने मॉडस पॉन्डेंस यूज़ किया, और अगेन सेवेंथ में आपने क्या कर दिया, सिक्स में एडिशन कर दिया। चलिए नंबर एट आप देखते हैं, नंबर सेवेंथ देखिए और नंबर सेकेंड देखिए। तो सेकेंड अगर आपके पास है और सेवेंथ है, दैट इज़ अगेन इस पूरे को पी, इसको क्यू कंसिडर करते हैं और इसमें पी आपका ऑलरेडी गिवन है, सो दैट मीन्स आपको क्यू मिलेगा, सो दैट मीन्स मॉडस पॉन्डेंस यूज हुआ है। लास्ट आपके पास है ए हॉर्सशू नंबर एट और नंबर फोर अगर आप देखते हो, सो अगेन एट कॉमा फोर में मॉडस पॉन्डेंस यूज हो रहा है। एंड फाइनली डी ट्राइबल ई आपके पास आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नंबर फिफ्थ है, नंबर फिफ्थ अगेन इजी है, फोर में आपने एडिशन कर दिया, एडिशन इन सेंस आप कुछ भी ऐड कर सकते हो, नेगेशन आई है, वेच, नेगेशन एच आपने यूज़ कर दिया यहाँ पे। चलिए आपको पास नेगेशन आई, नेगेशन एच यूज़ किया, तो यहाँ पे पी, ये आपका क्यू हो गया, यहाँ पे पी ऑलरेडी है, तो ये आपका मॉडस पॉन्डेंस फॉर्मूला हो जाएगा। सो मॉडस पॉन्डेंस अगर आप यहाँ पे यूज़ करते हो तो आपको नेगेशन नेगेशन जी मिल रहा है। सो सिंपली थर्ड कॉमा फिफ्थ में मॉडस पॉन्डेंस लिखोगे। नेगेशन एफ है, सो फर्स्ट में अगर आप देखते हो और उसके बाद ये देखते हो नेगेशन नेगेशन जी, सो अगर इसको पी, इसको क्यू करते हो, यहाँ पे नेगेशन क्यू है तो नेगेशन पी आ रहा है, दैट मीन्स फर्स्ट कॉमा सिक्स में आप मॉडस टॉलरेंस यूज कर रहे हो। एंड देन नंबर एट में अगर आप देखते हो, सो यहाँ पे पी क्यू है, अगेन पी है, वाई पी, बिकॉज नेगेशन एफ यहाँ पे भी है और नेगेशन एफ यहाँ पे भी है, तो ये आपका आ गया क्यू। सो यहाँ पे बेसिकली आपने सेकेंड और सेवेंथ में मॉडस पॉन्डेंस यूज़ किया। सो प्लीज़ डोंट मेक मिस्टेक हियर, मॉडस पॉन्डेंस और टॉलरेंस में मॉडस पॉन्डेंस का फॉर्मूला है पी हॉर्सशू क्यू पी देयरफॉर क्यू, और मॉडस टॉलरेंस का फॉर्मूला है नेगेशन क्यू नेगेशन पी, ये एम टी का फॉर्मूला है और ये एम पी का फॉर्मूला है। और लास्ट में अगर आप देखते हो एच हॉर्सशू नेगेशन जी है, और यहाँ पे आपके पास ऑलरेडी नेगेशन जी था कहीं पे, हाँ नंबर सिक्स में ऑलरेडी था नेगेशन एच, अगेन आपने मॉडस टॉलरेंस यूज़ किया। चलिए नंबर नाइन्थ देखते, तो नाइन्थ में ये आपका डॉट है, सो जस्ट बी केयरफुल, ये आपका डॉट है। सो फर्स्ट में अगेन एब्जॉर्प्शन आपने लगा दिया, एंड देन एब्जॉर्प्शन के बाद इफ़ यू सी फर्स्ट एंड फोर फिफ्थ एंड फोर में, इफ़ यू सी फिफ्थ कॉमा फोर में आपने मॉडस टॉलरेंस यूज किया, तो फिफ्थ एंड फोर में मॉडस टॉलरेंस, दिस इज पी, दिस इज क्यू, नेगेशन ऑफ क्यू, देयरफॉर नेगेशन ऑफ पी, आई है, नेगेशन आई आ गया। उसके बाद आपके पास है नंबर नेगेशन ऑफ आई यहाँ पे और यहाँ पे आई है, तो पी वेच क्यू नेगेशन ऑफ पी देयरफॉर क्यू आ रहा, तो ये आपका क्यू है, ये पी है, एंड यहाँ पे फिर से नेगेशन पी है, तो नेगेशन पी आपका आ गया, तो तो आपका क्यू आ जाएगा सिंपली। सो यहाँ पे आपने यूज़ किया है सेकेंड कॉमा सिक्स में डिसजंक्टिव सिलोजिज्म। सो दिस सेवेंथ का आपने सिंप्लीफिकेशन कर दिया, दिस इज़ ईजी। एंड देन नेगेशन एल आपका कहाँ से आएगा,
तो के आपका आ गया, तो यहाँ पे थर्ड आ गया. सो अगेन मॉडस टॉलेंस यूज़ करना है. सो नंबर थर्ड कॉमा नंबर एट में मॉडस टॉलेंस यूज़ करना. एंड देन लास्ट में आपने नाइन में एडिशन कर दिया. चलिए चलो लेट्स सॉल्व दी लास्ट क्वेश्चन. लास्ट क्वेश्चन थोड़ा लेंदी वे में बनाया, बट अगेन द फॉर्मूलाज आर वेरी इजी. चलिए फर्स्ट में देखते हैं, ये आपका गिवन है, यहाँ पे सेम पी गिवन है, यहाँ पे एन बी गिवन, ये गिवन. तो इसको पी इसको क्यू ले लें, तो यहाँ पे पी और क्यू आ रहा. सो दैट मीन्स आपने फोर और फाइव में कंजंक्शन कर दिया. नाउ यहाँ पे आर, ठीक है, तो अगेन कंजंक्शन किया, सो इसका क्या यूज़ है. तो यहाँ पे फ्यूल सी, तो ये पार्ट आपका सेम है, ये पूरा आपका आ गया यहाँ तक, एंड यहाँ पे भी ये. सो इस पूरे को आप पी हॉर्सू, इसको अगर आप क्यू कंसिडर करते हैं, सो इसको अगर आप ले सपोज पी हॉर्सू, इसको आप क्यू कंसिडर करते हैं, तो यहाँ पे आपका पूरा आपका क्या होगा, पी कंसिडर होगा, तो आपको क्यू मिल जाएगा. तो आपको यहाँ पे क्यू मिल गया है, सो आर यहाँ पे क्यू मिल गया. तो आपने कॉमन थर्ड और सिक्स में मॉडस पोनेंस यूज़ किया, तो इस पूरे को आपने क्यू कंसिडर किया और आपको यहाँ पे क्यू मिल गया, तो मॉडस पोनेंस हो गया. चलिए नेक्स्ट है आपका आर, ट्राई बार एस हॉर्सू एन ट्राई बार ओ. चलो आप देखते हैं नंबर सेवेंथ और नंबर फर्स्ट. सो नंबर सेवेंथ और फर्स्ट में फिर सी एल, यहाँ पे दोनों एल हॉर्सू एम दोनों में कॉमन है, तो आपका आ जाएगा हाइपोथेटिकल सिलॉजिज्म. तो आपने सेवेंथ लिया और आपने फर्स्ट लिया और आपने लगा दिया हाइपोथेटिकल सिलॉजिज्म. तो यहाँ पे आर ट्राई बार एस आ गया और यहाँ से एन ट्राई बार ओ आ गया. तो ये आपका पी हॉर्सू क्यू, क्यू हॉर्सू आर, देयरफॉर पी हॉर्सू आर के फॉर्म में हाइपोथेटिकल सिलॉजिज्म. एंड नेक्स्ट आपका है पी हॉर्सू नेगेशन क्यू हॉर्सू एम ट्राई बार क्यू डॉट. सो अगेन लेट्स सी कि यहाँ पे जो गिवन है पी हॉर्सू क्यू हॉर्सू एम सॉरी ट्राई बार नेगेशन क्यू, ये अगर आपको सेकेंड में दिख रहा है तो आप ध्यान से देखिए, सेकेंड आपका सेम है यहाँ पे, और उसके बाद है आर ट्राई बार एस, यहाँ पे आर ट्राई बार एस हॉर्सू एन ट्राई बार ओ गिवन है. तो एट में आपने कंजंक्शन यूज़ कर दिया. एंड लास्ट में अगर आप देखते हो नाइन्थ में लेट्स सपोज इस पूरे को आप पी ले लेते हो, इसको क्यू, इसको आर और इसको एस ले लेते हो, तो आपको फाइंड करना है पी और आर कहाँ पे. तो यहाँ पे देख सकते हो कि आपका पी आ गया, पी हॉर्सू नेगेशन क्यू, और ये आपका आर आ गया. सो आपका बचा क्या, तो क्यू आपका बच गया एंड एस बच गया. सो दैट मीन्स नाइन कॉमा फोर में आपने कंस्ट्रक्टिव डिलेमा यूज़ किया. सो दिस इज़ इट फॉर द सेकेंड एक्सरसाइज.